चलो मैं आवाज नहीं बोला शुरू से बोलते नहीं। हम लोग बैरिंग चेंज करते हैं फटाफट बिना देर किए हुए। वही क्या करते हैं यहाँ पे देखिए बैरिंग कुछ चेंज करते समय किन किन बातों का ध्यान देना होता है, क्या क्या खोलना होता है, ठीक है। ये जो 2 स्पीड का मोटर आपने देख रहे हैं यहाँ पे, इसको खोलने के लिए क्या क्या आपको टूल्स चाहिए आपको मैं भी दिखाऊंगा कैसे खोलते हुए दिखाऊंगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे नट लगा हुआ है, नट को पहले खोलेंगे, ठीक है। नट को खोले वहाँ से इस इम्पेलर को बाहर निकालेंगे और यहाँ पे देख सकते हैं आगे वाटर से लगा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। इसको भी बाहर निकालेंगे और फटाफट उसके बाद से क्या करना है आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले क्या करते हैं इस नट को ओपन करते हैं, ठीक है। ताकि हमारे पास सेटिंग होना चाहिए, आपको दिखा रहा हूँ मैं। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास एक गोटी है 20 mm का, देख सकते हैं। इसको लगाना है, ठीक है। इसके अंदर इसे डाल लेना है और यहाँ पर थोड़ा सा इसको इस तरह से ताकि ऐसे बैठ जाए नट में और इस तरह से लेना है हैंडल, इसमें डालना है इस तरह से और इसको घुमाना, ठीक है। लेकिन घूमेगा नहीं, खुलेगा नहीं, ठीक है। इसको थोड़ा सा क्या करेंगे बता रहा आपको, इस तरह से लगा लेना है, देख सकते हैं। रहने का होने वाला खुले बाटे और पत्ते दब जाएगा। अरे बढ़िया मैंने समझ आ गया यहाँ बैठा था भैया ही तो बैठा तो सही है, बैठा तो सही है। पंखा बंद करा। यही करने पे अपने आप ही क्या देख सकते हैं, बहुत ही आसानी से खुल गया, देख सकते हैं दोस्तों, देख सकते हैं बिना मेहनत किए आसानी से खुल गया, देख सकते हैं कितना आसानी से खुल गया, ठीक है। अब बारी आती है इसको बाहर निकालने के लिए, ठीक है। तो ये इसको पूरा पूरा दिखाता है, इसको बाहर निकालेंगे, इसको निकाल के दिखाता हूँ। ये गर्म है, इसे आसानी से निकल जाएगा, गर्म रहेगा तो, ठीक है। तो इसको भी निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों हमारे पास निकल रहा है, देख सकते हैं। तो इस तरह से नहीं निकले तो पूरा के साथ निकालेंगे।
बस निकला काम और पाँच खाए पे करो अरे वो हो वाला पूरा फुल करो ना फिर उसको डाला स्टॉप करो स्टॉप करो खूप एकदम लगे होता म्हणजे फाट जाता लगे नाही दूर होता वो एक सवाल एक्स्ट्रा बना लोडिंग आहे चला देखा जाऊंगे थोड़ा सा पलक लगा देखा दिया